हेलो दोस्तों, सो गाइस नमस्कार। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है विनीत के टिप्स चैनल पर। आज के इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताने जा रहे हैं ओप्पो 5 मोबाइल पर रिंगटोन कैसे लगाएं। रिंगटोन लगाने के लिए सबसे पहले अपने हम डायल को ओपन कर लेंगे। डायल को ओपन करने के बाद ये देखिए सबसे ऊपर मेरा 3.com बिंदी दिख रही है, इसको यहाँ से हम क्लिक कर लेते ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ये देखिए 3 नेम इसमें लिख के आए हैं। इसमें से बीच वाला हम सेलेक्ट कर लेते हैं, सेटिंग वाला ऑप्शन इस पर चॉइस कर लेते हैं, सेलेक्ट कर लेते हैं। अब थोड़ा स्लो डाउन करेंगे, नीचे की तरफ आएंगे, ये देखिए हमें लिखा है साउंड एंड वाइब्रेशन, इसको यहाँ से ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद अब ये देखिए मेरा फोल्डर आ गया। आप रिंगटोन ये देखिए, ये रिंगटोन चूज़ कर लीजिए, हमको कितनी आवाज़ रखनी है यहाँ से, ठीक है। इसको हमने सेलेक्ट कर लिया, इतनी आवाज़ हमको यहाँ पे रखनी है। अब इसको यहाँ से रखनी है। इसके बाद हम नीचे की तरफ आएंगे, ये देखेंगे लिखा है रिंगटोन, इसको यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने का आपको जो भी रिंगटोन यहाँ पे रखनी है वो हम यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने ये देखे चूज़ कर रखी है, ठीक है। आपको जो भी यहाँ से रखनी है रख लेते हैं, ठीक। रिंगटोन के अलावा अदर तुमको यदि और कुछ लगाना है, गाना आपके मोबाइल में जो भी आपने डाउनलोड कर रखे हैं या पिक करोगे, जो भी चीज़ इसमें लगाना है वो यहाँ से ऊपर से देखिए लिखा है ऑन दिस डिवाइस, इसे यहाँ से ओपन कर लेंगे। अभी देखिए मेरे फ़ोन में जितने भी गाने हैं, ठीक है, ये यहाँ से सब आ गए हैं। आपको जो भी चूज़ करना है इसमें से वो चूज़ कर सकते हैं। जैसे हमने ये चूज़ किया, ठीक है। अब ये यहाँ से चूज़ करके लगा सकते हैं, ठीक है। आपको जो भी इसमें से लगाना है आप लगा सकते हैं। देखने के लिए धन्यवाद बहुत बहुत। अगर मेरा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय माता दी।